हेलो दोस्तों। तो आज हम देखने वाले हैं कि जब आप अपनी आईफोन को चार्जिंग पर लगाते हैं तो एक बजिंग साउंड आता है, उसे कैसे बंद किया जाए। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं सेटिंग में। इसके बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल करना होगा और आपको साउंड एंड हैप्टिक्स दिखेंगे, उस पर आप क्लिक कीजिए। फिर नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिए और सिस्टम हैप्टिक्स को इनेबल कर दीजिए, डिसेबल कर दीजिए। तो ये आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।